happy to do this by, it is everybody's responsibility and duty to keep our country or home or city or village clean so that it will solve the lot of infectious and medical problem. Mahatma Gandhi said that if villages are in food, then the country will be in food. Being a Mahatma Gandhi mission itself, the name suggests that the river health is most important and it is a priority agenda of our institution. The boys has taken a village which is 25 kilometers away by name Lalasavangi in Aurangabad Taluka. The village is really nice. From last 25 to 30 years it has improved a lot. I am very happy to share my experiences because I started my career in that village. That time there was no bus, there was no road and no facilities. So I went there to join as a medical officer in a rainy season by sitting on the bullock cart to that village and serve the people to the best of my capacity for 3 years. The people are extremely wonderful if you are helpful to them. And I have no doubt that this village will be number one in the state in Swachh Bharat planning. Thank you very much. महात्मा गांधी मिशन ही संस्था महात्मा गांधीच्या तत्वाने प्रेरित आहे, त्यामुळे सामाजिक कार्यामध्ये आमचा नेहमी सहभाग असतो. आणि भारत स्वच्छता अभियान ही जी नवीन स्कीम सरकारने सुरू केली आहे, त्यासुद्धा आम्ही सक्रिय भाग घेत आहोत. आणि ह्या स्कीमला जास्तीत जास्त रिस्पॉन्स मिळावा किंवा ह्या जास्तीत जास्त लोकांना ह्यात सहभागी करून घ्यावं अशी आमची इच्छा आहे. त्यासाठी आम्ही आमचे विद्यार्थी आणि आमचे शिक्षक लाल सावंगी या गावाला पाठवले होते आणि त्यांनी चांगल्या प्रकारे कार्य करून तिथे लोकांना स्वच्छता कशी ठेवावी यासाठी प्रभावित केले आहे. त्याबद्दल आमच्यासह शिक्षकांचे आणि विद्यार्थ्यांचे संस्थेतर्फे मी आभार मानतो. आणि अशा सामाजिक कार्यामध्ये आम्ही नेहमी सहभागी राहू अशी ग्वाही देतो. Our institute, MGM Medical College, Aurangabad, is dedicated to the service of underprivileged with particular focus on rural area. We are very happy to be taking part in summer internship program of Swachh Bharat Abhiyan. I wish all the best to our team of Swachh Bharat Abhiyan going to Lal Savangi. I wholeheartedly congratulate all these students who have participated in this Swachh Bharat summer internship program. And it really gives me great pleasure and honor to speak about this project, because being a part of MGM family, we are always committed for the community upliftment. And to that, being a medical college and hospital, the health of the community is a high priority for us. And definitely I am sure by promoting this Clean India activity in the rural area, definitely will help in prevention of many waterborne diseases or any other communicable diseases with this activity. And another important thing, that students will also get sensitized to the community activity and their social responsibility through this activity. So I wish every success for this project and wish them all success in their future endeavor. Hello friends, this is the team from MGM Medical College, Aurangabad. We have participated in Swachh Bharat summer internship. We have chosen Lal Savangi village in Aurangabad district for this internship. We do not want to restrict ourselves within the 100 hours of internship. We want this activity as a sustained activity. Hence, we are doing all the activity under the banner of Swachh Bharat Abhiyan instead of the Swachh Bharat Summer Internship.
যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে, যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে, একলা চলো, একলা চলো, একলা চলো, একলা চলো রে, যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে, যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে। হাতানা ওলা কেল্যাবর সাবান ঘেতাত তেলা মো পহিলে পণ আতো হাতেতে হাত আছে ঘাতলে জি হা মাগচা আতাবর হা হাত আসা কেলা আটমা মোটাচা মধু আনি হে দ হাত ঘাত ঘাতার পাঁচটা পাঁচ পাঁচটা করুন বগা সর সরাত সাথে দূর পা हे झाल्यावर दुसरा हाताला तसंच करायचं असं, हे झाल्यावर असे बोटांना असं तोडा आणि असं असं घालतो बोटाचे मशी घाल निघते आणि झालं हे झाल्यावर असे बोट करा, लॉक करा एकमेकांमध्ये आणि असं समोर पुढे मागे घाता असंच उलटा करून असंच करा, अंगठा आपण खूप वापरतो, अंगठ्याची सफाई वेगळी करावी लागते, त्यालाही आपण असं साफ करू शकतो, दोन्ही दोन्ही बोटांना आणि मरेसला करायचं मग बोटांना असं जवळ आणायचं आणि मग असं फिरवायचं आणि ज्याची ह्याची तळ हाताची घाण निघते, हे झाल्यावर दुसरं हातातच तसंच करायचं, आता हे झाल्यावर स्वच्छ पाण्याने हात पुसून घ्यायचे आणि स्वच्छ पाण्याने आणि स्वच्छ कपड्याने पुसून घ्यायचे, जर तुम्ही हात किती स्वच्छ धुतला असेल तरी जर तो कपडा त्याला पुसतो करेंगे नहीं ऐसा कुछ नहीं तो वो सबको फेंक देंगे।
और इनको सबसे मेन चीज सबसे जरूरी है, इनको फेंकने से पहले हमको इसको ऑटोक्लेव या डिसइंफेक्ट करना बहुत जरूरी है। हम इसको कैसे करेंगे? একলা চলো রে যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে। সাবন সাবন নসেল তরি বাপরাইলা সুরুয়াত করা, সাবন নসেল রাত বাপরা, পণ হাত নিত্য নিয়মানে রেগুলার বেলোবেলে ধুনাত যাবে। তর হাত ধুতানা কাজ করাইতে সর্বাত পহেলে আপলে হাত আসতার পানি হাতাওয়ার আলানন্তর হাত ওলে করাইতে সাবন ঘ্যায়চে, সাবনাচা পুরোপুর ফেস করাইচা। ফেস কেলানন্তর আশে যে হাত তুমজে ঝালে ওলে তো হাতাওয়ারতি হাত ঠেবাইচা, या हाताचं झाल्यानंतर या हाताला वरतून पण करायचं, जेणे काय तुमचा हा पोर्शन फार असतो। और क्या आप अपने देश को स्वच्छ करना चाहेंगे? तो आइए एक कदम बढ़ाते हैं स्वच्छता की ओर। ये चिप्स तो बड़े मजेदार हैं। ये क्या खत्म हो गए? इसे कहाँ डालें? यही डालें तो चलता है। अरे पाई को ये पान बनाने छोड़ ला। अरे चलता है। इधर कचरा में डालूं तो टोक के निकाय नहीं। तो ये देखा आपने, ये हैं भारत के लोग और उनके नागरिक। ये कचरा फैलाने के पहले एक बार भी नहीं सोचते, हम सब कोई नहीं सोचते, क्योंकि ये चलता है और सोचते हैं चलता ही रहेगा, किसी को कोई दिक्कत नहीं। आप सोचते हैं मैं थोड़ा कचरा डालूं, वो थोड़ा कचरा डालेगा, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा, पर सब थोड़ा थोड़ा करके हर जगह को गंदा कर देते हैं, गंदगी फैल जाती है। तो आइए हम सब मिलके एक कदम और बढ़ाते हैं स्वच्छता की ओर। आइए सब मिलके गाते हैं, आओ यारो आगे आओ, आओ यारो आगे आओ, आओ यारो साथ में गाओ, आओ यारो साथ में गाओ, आओ यारो सबक सिखाओ, आओ यारो सबक सिखाओ, यहाँ से जाके सबको सिखाओ, यहाँ से जाके सबको सिखाओ। अब आपके सामने प्रस्तुत होगा एक और दृश्य। लाउडर लाउडर। अरे आप लोग सफाई कर रहे हो, लाओ मुझे भी, तो मुझे भी सफाई करनी है। अरे ये तो मेरा काम तो हो गया। तो ये देखा आपने, आजकल हमारी यही आदत हो गई है, कोई कुछ कर रहा है उसका कोई हम टेंशन नहीं लेते, ठीक है आप कर रहे हो आप करोगे, हम अपनी जिम्मेदारियों को नहीं समझते, पर हमें भी उनके हाथों में हाथ बटाना चाहिए, कुछ तो हम सब मिलके कुछ करेंगे तो कुछ होगा। ऐसे कोई बीमार है जहाँ देखो वहाँ बीमारी फैली हुई है, किसी को पेट दर्द, किसी को सर दर्द, किसी को बुखार, आप देखिए एक बार। मैं अब रास्ते में आ रही थी तब मैंने देखा आजू बाजू इतनी गंदगी फैली हुई है, कचरा ऐसे ही पड़ा हुआ है, यहाँ पे लोग खुले में शौच कर रहे हैं, तो उस वजह से मक्खियाँ वहाँ पे बैठती हैं, उसके बाद खाने में बैठती हैं और बीमारियाँ फैल रही हैं। अगर आपको गांव की बीमारियाँ कम करनी है तो पहले आप शौचालय बनाइए और आजू बाजू की गंदगी है उसे साफ़ कीजिए, स्वच्छता फैलाइए, उससे आधी बीमारियाँ कम हो जाएगी। जी डॉक्टर साहब आपका धन्यवाद, खुद खूब आभार, मैं इस पर विचार करूँगा। तुम्ही पाहिलं की स्वच्छतेबद्दल सर्वांनी जे सांगितलं, सर्व मुलांनी जी नाटिका सादर केली, त्याच्यामध्ये त्यांना हे सांगायचं आहे की तुम्ही जे टाकता म्हणजे रॅप चिप्स खाल्लेले कुडे, जे तुम्ही तंबाखू जे खाता ते थुकता इकडे तिकडे, किंवा आपण सरळ सहज आपण म्हणतो आपण काय झालं इकडे तर टाकून देऊ ना, पुन्हा उचलल कोण उचलायचं, जे केळी खायच्या ते फेकून द्यायच्या, असं आपण सहज बोलतो, चलता आहे नाही चलेगा हे सगळ्यांचं आपलं ब्रीद वाक्य पाहिजे। आपण सर्वांचं काय असतं, चलते ना, चलता आहे नाही चलेगा, यापासून लक्षात ठेवायचं।
स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत, स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत, स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत, स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत, स्वच्छता से स्वस्थता तक, स्वच्छता से स्वस्थता तक, स्वच्छता से स्वस्थता तक, स्वच्छता से स्वस्थता तक। आज आम्ही शपथ घेतो की सर्व बोला, आज आपण शपथ घेतो की, आज आपण शपथ घेतो की, मी माझे घर, मी माझे घर, मी माझे गाव, मी माझे गाव, मी माझे राज्य, मी माझे राज्य, मी माझा देश, मी माझा देश स्वच्छ ठेवीन, स्वच्छ ठेवीन। त्या स्वच्छ ठेवल्यामुळे, त्या स्वच्छ ठेवल्यामुळे माझे आरोग्य, माझे कुटुंबाचे आरोग्य, माझे आरोग्य, माझे कुटुंबाचे आरोग्य, माझ्या देशवासियांचे आरोग्य, माझ्या देशवासियांचे आरोग्य व्यवस्थित राहील, व्यवस्थित राहील। ही शपथ मी आज सर्वांसमोर घेतो आहे, ही शपथ मी आज सर्वांसमोर घेतो आहे। धन्यवाद, धन्यवाद। अब उठो, देश के भाग जगाने हैं हमको, निर्मल निर्मल कुछ गीत रचाने हैं हमको। अब कोना कोना जगमग जगमग होना ही है, अब ठान के मुट्ठी कसने की ही बारी है। स्वच्छता की ज्योत जागी रहे, स्वच्छता की ज्योत जागी रहे। दम दमक दम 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 के गा इंडिया, चम चमक चम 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 के गा इंडिया। अब उठो, देश के भाग जगाने हैं हमको, निर्मल निर्मल कुछ गीत रचाने हैं हमको। अब उठो, देश के भाग जगाने हैं हमको, निर्मल निर्मल कुछ गीत रचाने हैं हमको। बनकर धारा बहना डगर डगर, बसती बसती गांव गली और हर एक नगर नगर। स्वच्छता की ज्योत जागी रे, स्वच्छता की ज्योत जागी रे, ज्योत जागी, जगमग जगमग सी ज्योत जागी रे। जिद पे आ जाए देश मेरा फिर देखना तुम, कोना कोना जगमग जगमग होना ही है। जिद पे आ जाए देश मेरा, देश मेरा, देश मेरा फिर देखना तुम, कोना कोना जगमग जगमग होना ही है। अब ठान के मुट्ठी कसने की बारी है, हर दिशा दिशा का मुखड़ा छप से धोना है। स्वच्छता की ज्योत जागी रे, स्वच्छता की ज्योत जागी रे, ओ स्वच्छता की बरखा आ गई रे, स्वच्छता की ज्योत जागी रे। चमक चम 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 के गा इंडिया, चमक चम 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 के गा इंडिया। सूरज को स्नान कराना है, धरती को भी नहलाना है, जो मन से निकले उमड़ घुमड़ उस नदी को आँच बहाना है। स्वच्छता की ज्योत जागी रे, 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 जगमग जगमग सी ज्योत जागी रे। या ठिकाणी महात्मा गांधी मिशन या तर्फे स्वच्छ भारत अभियान जे राबवण्यात आलेलं आहे, खूप व्यवस्थित वाटलं, खूप चांगलं वाटलं की लाड सावंगीकरांना काहीतरी एक शुभ संदेश मिळाला। आणि त्या शुभ संदेश शुभ अशी अपेक्षा करतो की त्या ज्या MGM कॉलेजचे जे आमचे डॉक्टर लोकांचे जे सहकारी, तसेच महावीर सर, तायडे सर व त्यांची टीम यांनी जे सहकार्य केलं, जो शुभ संदेश दिला, अपेक्षा करतो की लाड सावंगीकर 100% पुढच्या वर्षी ज्यावेळेस तुम्ही जो कॅम्प तुमचा राबवणार आहे त्यावेळी तुम्हाला तुम्ही जे शुभ संदेश दिलेला आहे त्याचा काही ना काहीतरी इफेक्ट तुम्हाला हां नेक्स्ट इयरमध्ये स्वच्छतेचा 100% भेटेल मी अपेक्षा करतो।
आणि धन्यवाद. मेरा भारत स्वच्छ भारत. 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 हाँ जी. मेरा भारत स्वच्छ भारत. मेरा भारत स्वच्छ भारत. स्वच्छ भारत.